इसको। भाई बहुत तेज आने आ चुकी है मेरे छत पर, मेरे गांव में देख सकते हैं आप। वो आपको जो रेता दिख रहा है पूरा धुला धुला, तो बारिश हो रही है और आने बहुत तेज़ आ रही है। आप यहाँ से हाल देख सकते हैं पेड़ पौधों से, और मुझसे मोबाइल भी स्टेबल नहीं हो रहा है। और भाई मेरा गेहूँ भी बात हो गया। ओ भाई वाटर माइंड फ्लो बहुत तेज यार, लेकिन मैं हवा के साथ ही बह जा रहा हूँ। भाई मैं हवा भाई बहुत ज़्यादा प्रेशर दे रही है। अभी देखेगा आप, देखिए ना, ठीक है, ये आएगी अभी हवा।